العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون، صدق الله العلي العظيم. شان نزول کے سلسلے میں واقعہ یہ ہے کہ اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، یسألونک عن الخمر والمیسر، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو حاضر کیا اور ان کے سامنے یہ آیت تلاوت فرمائی. حضرت عمر نے کہا، اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا، یا اللہ ہمیں خمر کے سلسلے میں تشفی بخش بیان عطا فرمائیے. پھر آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، تو حضرت عمر کو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضر کیا اور یہ آیت پڑھ کے سنائی. اس پر بھی حضرت عمر نے کہا، اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا، یا اللہ ہمیں خمر کے سلسلے میں تشفی بخش بیان عطا فرمائیے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی تھی، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت عمر کو بلایا، ان کے سامنے یہ آیت تلاوت فرمائی. ماقبل کے ساتھ اس آیت کا ربط یہ ہوگا کہ ماقبل میں جسے اللہ نے حلال کیا، ان طیبات پاکیزوں چیزوں کے حرام کرنے سے منع کیا گیا تھا. یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا الطیبات ما احل اللہ لکم، تو طیبات جو کہا کہ اسے حرام نہ کرو، تو خمر اور میسر، جوا اور شراب، یہ بھی ان لوگوں کے یہاں طیبات میں سے شمار ہوتے تھے، طبعی طور پر وہ ان کے لیے مرغوب چیزیں تھیں. تو ہو سکتا تھا اس سے وہم ہو کہ یہ چیزیں بھی ان کی طیبات میں سے ہیں، ان کے اعتبار سے پاکیزہ چیزوں میں سے، ان کی مرغوب چیزوں میں سے، لہذا وہ بھی حلال ہے اور انہیں حرام نہ کریں، یہ وہم ہوتا تھا. اسی لیے یہاں پر یہ آیت نازل کر کے اور وہم کا ازالہ کر دیا کہ ایسا نہیں ہے. وہاں جن طیبات کا ذکر ہے وہ شرعی طیبات، اور یہ چیزیں خمر اور میسر بھلے ان کی طبیعت میں مرغوب ہو، وہ ان کے یہاں طیبات میں ہو، لیکن شرعی طیبات میں سے نہیں ہیں، ان کے اعتبار سے طبعی طیبات میں سے، ان کی طبیعت کے اعتبار سے اچھی چیزیں تھیں، اس لیے یہ ان طیبات میں نہیں ہیں جن کے حرام کرنے سے منع کیا گیا تھا. بہرحال کہا گیا، ایمان والوں، بلا شبہ خمر، شراب اور جوا اور بت اور قسمت معلوم کرنے کی تیر، یہ سب گندگی ہیں، شیطانی عمل میں سے ہیں. خمر کے بعد مصنف نے المسکر الذی یخامر العقل نکالا. اصول فقہ میں آپ پڑھ کے آئے ہوں گے کہ احناف کے یہاں خمر انگور کا کچا پانی ہوتا جو سخت پڑے، جھاگ پھینکے اور نشہ آور ہو جائے، وہ خاص کر کے خمر ہے. تخمر سے مشتق ہے، جس کے معنی تشدد، یعنی جس میں شدت آ جائے. البتہ شوابی حضرات کہتے ہیں کہ ہر نشہ آور چیز بھی خمر ہے، تو ان کے یہاں خمر میں عموم ہے،
और ख़मर तखम्मुर से नहीं बल्कि मुखामरतुल अक्ल से माखूज है, यानी वो नशावर चीज़ जो अक्ल में बिगाड़ पैदा कर दे, फतूर लाहिक कर दे। तो शवाफ़ी के मज़हब को बयान करते हुए नमल ख़मर के बाद अलमुस्किर अल्लज़ी खामिरुल अक्ल कहा, यानी नशावर चीज़ चाहे अंगूर से बनी हो या कोई भी चीज़ से नशा वाली हो, अल्लज़ी खामिरुल अक्ल वजह तस्मिया बताई, वो जो कि अकल में बिगाड़ पैदा करे यानी पर्दा डाल दे, अकल को छुपा दे, चाहे अंगूर से बने या और किसी चीज़ से। वलमैसर और जुआ कमार के माने में, कमार को कमार इसलिए कहते हैं ये मुकामरा से है जिसके माने मुगालबा, और जुआ बाजी करने वाला हर आदमी अपने साथी पर गलबा हासिल करना चाहता है इसलिए उसको कमार कहते हैं। इसी को मैसर कहा गया, युसर से है जुआबाजी जिसमें आसानी के साथ माल लिया जाता है इसलिए जुआ को मैसर से ताबीर करते हैं, युसर से अखजुल माल फी है बे युसर, आसानी के साथ जिसमें माल लिया जाए। फरमाया शराब और मैसर जुआ वल अनसाब नस्ब की जमा है जिसके माने गाड़ने के हैं, मुरादी से बूत हैं क्योंकि उन्हें बुलंद करके गाड़ा जाता है, उसकी इबादत की जाती है। और बूत वल अजलाम और अजलाम ये किस्मत मालूम करने के तीर होते थे, किसी पर लिखा होता था अमरनी रब्बी, किसी पर नहानी रब्बी, वो सात तीर होते थे जो काबा में रखे होते थे, उनके ज़रिए से किस्मत को मालूम किया जाता था। वल अज़लाम और तीर क़िदाहुल इस्तिस्क़ाम किस्मत मालूम करने की तीर, रिज्सु मिन अमली शैतान, रिज्स ये गंदगी है। यहाँ पर खमर मैसर को अनसाब बूतों और अज़लाम तीरों के साथ लाहिक करके बयान किया, ये इस बात की दलील है जैसे वो सब हराम है यानी बुत और तीर किस्मत मालूम करने वाले, उसी तरह ये जुआ और शराब ये भी कबायर गुनाहों में से बहुत हराम चीज़ है। खबीसुन खबासत भरी चीज़ है मुस्तकज़र, जिससे जिसको कबीह और गंदा समझा जाता है, काबिल कराहत नफरत है, मिन अमली शैतान शैतान के अमल में से, शैतान के अमल में से होने का मतलब नहीं कि शैतान अपने हाथ से ये अमल करता है बल्कि मतलब ये है कि उसका अमर करता है, उसे मुजैन करके दिखाता है, इसलिए मुसन्निफ ने कहा अल्लज़ी युज़य्यिनु, वो शैतान जो उसे मुजैन करता है। फजतनिबू सो तुम उससे बचो, इज्तनाब करो यानी उसी रिज़्क गंदगी से, वो ज़मीन रिज़्क की तरफ लौट रही है और जिस रिज़्क के ज़रिए उन सारी चीज़ों को ताबीर किया गया यानी जुआ को शराब को भूतों को किस्मत मालूम करने की तीरों को, बचो उससे इज्तनाब करो यानी उस रिज़्क गंदगी से, अलमुअब्बर भी जिसके ज़रिए इन चीज़ों को ताबीर किया गया, अई अंतफालु यानी इसके करने से बचो, उसके इर्तिकाब से परहेज़ करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून शायद कि तुम कामयाब हो जाओ। इन्नमा युरीदु शैतान बिला शुबा शैतान इरादा करता है कि वो तुम्हारे दिल में अदावत और बुग़्ज़ वाक़े कर दे। आगे ख़ास कर शराब और जुए के सिलसिले में जो नुकसानात हैं उन्हें बयान फरमा रहे, दुनियावी नुकसानात भी और दीनी नुकसानात भी। दुनियावी नुकसानात तो ये हैं कि शराब और जुए में पड़ने से आपस में बुग़्ज़ और इनाद और अदावत का माहौल पैदा होता है इसलिए कि इससे शुरूर और फितने पैदा होते हैं, और दीनी नुकसानात ये है कि अल्लाह के ज़िक्र और अल्लाह की इबादत और नमाज से ये चीज़ें गाफिल कर देती हैं। तो जिसमें इस तरह के नुकसानात हो दीनी दुनियावी हर तरह से, वो तो इंतहाई दर्जे की खबीस चीज़ है, उससे बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। कहते हैं बिलाशुबह शैतान इरादा करता है कि वाकई करे तुम्हारे दरमियान अदावत और बुग़्ज़ को, दुश्मनी और बुग़्ज़ दिल में दुश्मनी की कैफियत हो, ये बुग़्ज़ है और वही ज़ाहिर होने लगे ये अदावत है,
फिल खमर वल मैसिर, शराब और जुए के सिलसिले में, कैसे शराब और जुए में अदावत बोग्ज वाक़ करता। फरमाया जाते तो मुहमात, जब तुम दो इन दोनों का इर्तिकाब करोगे तो उससे बोग्ज और अदावत पैदा होगी। केवल लिमा यहसुलफ़ी हिमा मिन शर वल फितन, उस वजह से जो इन दोनों में हासिल होते पैदा होते यानी शुरूर और फितन जन्म लेते। यहाँ खमर और मैसर इन दोनों को दोबारा बयान कर दिया, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मुसलमानों के दरमियान पाई जाती थी, बरखिलाफ़ अनसाब असलाम के वो काफिरों के यहाँ थे, मुसलमानों में नहीं थे। लेकिन ये खमर और जुआ शुरू में मुसलमानों के दरमियान भी पाए जाते थे, इसलिए मुकर्रर इसको बयान किया, इयादा किया, पहले भी ज़िक्र किया फिर बाद में, ताकि नफ़रत और हुरमत और कराहत बिल्कुल मौक़त तरीक़े पर शामिल हो जाए। अल्लाह के ज़िक्र और नमाज से ये रोकने वाले और बोग ज़रा दावत में वाक़ करने वाले कहते हैं कि, और इरादा करता है शैतान कि वो तुम्हें गाफिल करे, रोक दे, बिल इश्तगाल बेहमा, इन दोनों मशगूल होने के सबब अन ज़िक्र अल्लाह के ज़िक्र से वनी सलाह और नमाज से। यहाँ पर ख़ास कर ज़िक्र सलात को बयान किया, ख़स्सा हुमा बिस ज़िक्र ताज़ीम अल्लाह, ख़ास करके नहीं, ख़स्सा हा बिस ज़िक्र ताज़ीम अल्लाह, नमाज ज़िक्र में शामिल है तो ज़िक्र बोल दिया तो उसमें नमाज भी आ गई, लेकिन ज़िक्र के बाद फिर नमाज को ख़ास करके अज़मत शान की बिना पर बयान किया, ज़िक्र से गाफिल कर दे और ख़ास करके नमाज से जो अहम तरीन ज़िक्र है। कौलन फ़ेलन हालन हर एतबार से ये अल्लाह का ज़िक्र है, बल्कि जामिउल अस्कार है ये, ख़स्सा भी ज़िक्र, ख़ास करके ज़िक्र किया नमाज को ताज़ीम अल्लाह, उसकी आज़मत बयान करते हुए। फ़हल अंतुम मुंतहून, तो क्या तुम बाद रहने वाले हो, यानी इन दोनों के इर्तिकाब से। यह हल इस्तिफ़ाम अम्र के माने में, जैसा कि मुसन्निफ़ ने अय इंतहू फरमाया, यानी तुम उससे बाज रहो, कि ये इस्तिफ़ाम अम्र के माने में, इसमें तहदीद के माने भी पाए जाते हैं। और सराहतन अम्र बोलता यानी इन तहु उसके मुकाबले में ज़्यादा बलागत वहल अंतु मुंतहून के अंदर है। गोया आयत का मतलब ये हुआ कि मैंने वो तमाम कबाहतें बयान कर दी जो इन चीज़ों में है, तो क्या तुम अब इन कबाहतों को सुन के उनसे बाज रहोगे, या ये कि तुम इन्हीं पर कायम रहोगे। अगर तुम इन्हीं पर कायम रहते हो तो सुन लो तुम्हारे लिए कितनी सख्त वईद होगी। फहल अंतुम मुंतहून, तो क्या तुम रुकने वाले हो इन दोनों के करने से, यानी इंतहु तुम बाजाओ, रुको, वतीउल्लाह वतीउर्रसूल, वह ज़रू और अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो। ये फ़हल अंतुम मुंतहून जो इंतहु अम्र के माने में उस पर आतव है, यानी तुम रुको, उससे बाज रहो, अल्लाह अल्लाह के रसूल की इताअत करो, वह ज़रू और मासियात से, गुनाहों से डरो, बचो मासी से, इसलिए कि ये मासियात हैं, लेकिन अगर उन पर इसरार किया जाए तो ये कुफ्र तक पहुँचा देते। फ़ैन तवल्लई तुम, बस अगर तुमने एराज किया यानी तात एतात गुजारी से, फ़ालमू तो जान रखो, अन्ना अला रसूल नलबलाग, कि हमारे रसूल के ज़िम्मे तो खुले तौर पर तबलीग कर देना, अलबलागुलबैन यानी वाज़े तौर पर बात पहुँचा देना, यानी रसूल ने अपना काम कर दिया, अगर तुमने उसकी बात न मानी और एतात न की तो जान रखो कि फिर रसूल तो ज़िम्मेदारी से फारिग हो गए, लेकिन तुम माखूज हो गए, तुम पकड़े जाओगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िम्मेदारी को पूरी भी फरमा दिया, रफ़ीक़ आला से मिलने से पहले जो कुछ आपको दीन की अमानत पेश की गई थी अपनी उम्मत तक आपने पहुंचा दी। आगे कह रहे, वह जज़ाउकुम अलैना, और तुम्हारी जजा तुम्हारा बदला हम पर है। ये वह जज़ाउकुम अलैना इबारत लाकर फ़ैन तवल्लैतुम, ये जो शर्त है उसका जवाब मुसन्निफ़ ने मुकद्दर माना है, जवाब शर्त महसूफ़ है,
और फालमु अन्नमा जो आयत है वो जवाब शर्त नहीं है बल्कि वो इल्लत जवाब है। तो इबारत होगी बस अगर तुमने राज किया तो तुम्हारा बदला हम पर है, हम ही तुमको उसकी सज़ा से दोचार करेंगे, इसलिए कि रसूल के ज़िम्मे महज तबलीग है, रसूल ने बात पहुंचा दी, उनका काम ख़त्म हो गया, अब तुम्हारा मामला हमारे साथ रहेगा। लैसा अललज़ीन आमलु आमिलुस्सालिहात जुनाहुन फ़ीमा तअइमु। इस आयत के सिलसिले में शान नुज़ूल यह बयान करते हैं कि जब ख़मर मैसर शराब जुए की हुरमत की आयत आई तो हज़रत अबू बकर और बाद साहबे किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल, हमारे वो भाई जो पहले शराब पीते थे, जुआ खेलते थे और वो मर गए तो उनका हाल क्या होगा? तो उस पर यह आयत नाजिल हुई कि नहीं है उन लोगों पर जो ईमान लाए थे और नेक अमल किए थे कोई हरज गुनाह नहीं उस सिलसिले में जो उन्होंने खाया, यानी हराम तरीक़े पर जो जुआ और शराब से खाया पिया, और उस वक्त उसकी हुरमत का हुक्म नहीं आया था, अब हुक्म आ रहा, अब मना किया जा रहा, तो पहले जो उन्होंने किया वो माखूज नहीं होंगे, उन पर कोई हरज गुनाह नहीं। यानी जो खाया शराब से जुए से तहरीम हराम करने से पहले, तो ऐसे लोगों पर कोई हरज और गुनाह नहीं है। एज़ा मत्तकव, ये लैसा अललज़ीन आमनू अमिलुस्सालिहात से सर्फ है, मतलब है कि जब वो मुहर्रमात से बचते रहे थे और ये चीज़ें जिनकी हुरमत का हुक्म नहीं आया था भले उनका इर्तिकाब कर दिया लेकिन इस पर उन्हें कोई हरज नहीं होगा, उनका कोई मुआखजा नहीं होगा। एज़ा मत्तकव व आमनु, जबकि वो बचते रहे मुहर्रमात से, व आमनु ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहात नेक अमल किए, सुम्मत तकव फिर वो तकवा इख्तियार किए बचे, व आमनु ईमान लाए, सुम्मत तकव अहसनु। यहाँ याद रखे तीन बार इत्तकु कहा गया, सुम्मत तकव व अहसनु, फिर इन्होंने तकवा इख्तियार किया, ईमान लाए, नेक अमल किए, एहसान किया, उम्दा काम किया। ये बार बार जो तीन बार इत्तकव इत्तकव आया है तीनों में मुफस्सिरीन ने फ़र्क ये बयान किया कि पहला जो इत्तकव है वहाँ तकवा से इब्तदाए उम्र वाला तकवा मुराद है, उम्र के शुरू हिस्से में। दूसरी बार जो आया उम्र के दरमियानी हिस्से में, तीसरी बार जो आया वो उम्र के आखिर हिस्से में। एक फ़र्क ये किया गया है कि पहला जो तकवा है वहाँ मुहर्रमात से बचना है ताकि कुफ्र में वाक़ होने का खौफ न रहे, और दूसरा जो तकवा है वो शुबहात से बचना है ताकि मुहर्रमात में वाक़ होने का अंदेशा न रहे, और तीसरा जो तकवा है वो बाज़ मुबाहात से बचना है ताकि शुबहात में पड़ने का अंदेशा न रहे। एक फ़र्क ये भी किया गया कि पहला जो तकवा था वो बंदे और उसके रब के दरमियान का तकवा, और दूसरा जो था वो बंदे का उसके और उसके ख़ुद अपने नफ्स के दरमियान का तकवा, और तीसरा जो था वो तकवे का वो मामला जो बंदे और लोगों के दरमियान का तकवा। इसलिए कि बंदा जब तक अपने अपने रब के दरमियान पूरे तौर से खुशगवारी से, खुश तबीयत से, खुश दिली से इताअत गुज़ार नहीं बनता उस वक्त तक वो कामिल नहीं होता, कि रब के दरमियान भी मामला अच्छा रहे, उसके उसके नफ्स के दरमियान भी और उसके और अल्लाह के दूसरे बंदों के दरमियान भी मामला, यानी हुकूकुल्लाह, हुकूकुल इबाद और हुकूकुल नफ्स, ये तीनों की रियायत करे। लिहाजा तीनों के लिए तीन बार तकवा का लफ्ज़ आया है। फरमाया जबकि वो तकवा इख्तियार करे, मुहर्रमात से बचे और ईमान रखें, व अमिलुस्सालिहात नेक अमल करे, सुम्मत तकव फिर वो तकवा इख्तियार करे, ईमान रखे, यानी तकवे पर और ईमान पर साबित कदम रहे। ये सबतु अलग तकवा वल ईमान ये ला करके बताया कि यहाँ तकवा से पहला माना मुराद है, यानी जो उम्र के शुरू हिस्से में होता है कि उस पर तकवे पर रहे, ईमान पर, और फिर आगे वो आखिर तक कायम रहे, साबित रहे वो तकवा और ईमान पर। सुम्मत तकव फिर वो तकवा इख्तियार करे, वो अहसनु और नेक अमल करे। अहसनु मुतअद्दी मफ़ऊल भी निकाला,
अजल अमल अच्छा अमल करे। मुराद ये है कि अमल में कसरत शरीयत में उतनी मतलूब नहीं है जितने के कैफियत मतलूब है, यानी अहसनियत मतलूब है, अक्सरियत नहीं। वहसनों और अमल को अच्छा से अच्छा करके दिखाएं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, और अल्लाह पाक मुहसिनीन को अच्छे अमल करने वाले को महबूब रखते हैं, पसंद फरमाते हैं। या मोहब्बत मैलाने कल्ब के माने में नहीं बल्कि मोहब्बत पर मुरत्तब होने वाले नतीजे असर के माना में, बेमाना अन्नहु युसीबुहुम, इस माना कर अल्लाह मुहसिनीन से मोहब्बत रखता है कि वो उनको सवाब देगा, उनके उस अच्छे अमल पर उन्हें बेहतरीन बदला अता फरमाएगा। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.